तो फ्रेंड्स फाइनली करते हैं इसके इंजेक्टर को टेस्ट। तो अभी हमने कार को समथिंग 10 से 15 मिनट चला चुके हैं, 5 मिनट से ऊपर मैंने कार को चला लिया है। ओके, और अभी मैं इसको इंजेक्टर को कोड करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होता है इसके सॉफ्टवेयर को। तो मेरे पास जो सॉफ्टवेयर है वो है लॉन्च का X431 Pro 3 इंडियन वर्जन। तो यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करूँगा मैनुअली, और हमारी कार है i20। ओके, i20 PV 2014 1.4। और हम यहाँ पर पहले लेते हैं इसकी हेल्थ रिपोर्ट। तो इसके अंदर जो कुछ हिस्ट्री के जो कोड हैं, फॉल्ट कोड हैं, उसको हम पहले डिलीट कर देते हैं। इसको क्लियर करेंगे इनकी सभी DTC को। ओके, तो पहले हम इसकी DTC क्लियर कर देते हैं। यस, और DTC क्लियर करने के बाद अभी मैं आपको पूरा मेथड बताने वाला हूँ कि आपको किस तरीके से इसका इंजेक्टर को कोड करना है। सिलेक्ट करना है आपको इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। ओके, 8 फोल्ड कोड, नो ट्रिपल कोड होना चाहिए। इसके बाद आपको जाना होता है स्पेशल फंक्शन, इंजेक्टर डाटा। तो आपको जैसे कि ऑलरेडी मैंने पहले अभी इसका 2 नंबर और 3 नंबर को कोड किया हुआ है, तो मैं आपको चेक करा देता हूँ उसका फर्स्ट नंबर इंजेक्टर कोड। तो आप फर्स्ट नंबर देख सकते हैं L5364, जो कि मैंने लगाया हुआ है इसका 4 नंबर में। ये आप देख सकते हैं L5364। तो ये वाला जो इंजेक्टर है ये मैंने 4 नंबर में लगाया हुआ है, 4 नंबर में, जबकि ये जो कोड है ऑलरेडी पहले था सिलेंडर नंबर 1 में। तो मैंने इसका इंजेक्टर की, मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ, मैंने इसके इंजेक्टर की लोकेशन को चेंज कर दिया है। तो अभी मैं इस कोड को 4 नंबर में डालूँगा, क्योंकि यहाँ पर इसकी ECU में ये कोड जो फीड है, जो डाटा सेव है, वो सिलेंडर नंबर 1 पर है, क्योंकि ये इंजेक्टर पहले लगा हुआ था सिलेंडर नंबर 1 पर। अभी मैं इस इंजेक्टर को 4 नंबर में सेव करूँगा। तो इसके लिए मुझे करना होगा इनपुट। ओके, और जो इंजेक्टर मैंने लगाया हुआ है 1 नंबर में, उसका कोड मुझे डालना होगा 1 नंबर में। तो अभी मैंने 4 नंबर वाला इंजेक्टर लगाया हुआ है 1 नंबर में, तो इस कोड को मैं सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं सेव करता हूँ उसके सिलेंडर नंबर 1 की जो वैल्यू है। तो ये होता है इसका इंजेक्टर कोड P2I डाटा। तो हमें पहले सेव करना है इसमें 5M35। ओके, तो अभी मैं यहाँ पर सेव करूँगा इसमें सिलेंडर नंबर 1 का। तो ये 20 लेटर्स होते हैं, 20 डिजिट होते हैं एक कोड के अंदर। तो यहाँ पर हमें सेव करना है इसमें 5M 3 5 W के R 222 92 F8 RWA 0Z0। तो अभी मैं यहाँ पर कर देता हूँ उसको ओके। तो अभी जैसे कि मैंने आपको बता चुका हूँ, ये मैंने कोड इसमें अभी इंटर किया हुआ है। ये आप इस तरीके से आप देख सकते हैं 5M35। ओके, तो आप ये कोड 5M35 और यहाँ पर भी देख सकते हैं 5M35 WKR222 WKR222 92F8
92F8 RWA0Z0 ओके, RWA0Z0। तो अभी हमने इसको सेव किया हुआ है फर्स्ट नंबर इंजेक्टर में। तो अभी मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ ओके। तो इसमें आपको 3 ऑप्शन मिलते हैं, कैंसिल, इनपुट ओके और ओके। तो अभी मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें कुछ ऑप्शन आया है, इट हैज़ बीन कंप्लीटेड, प्रेस ओके बटन। तो हमने जो कोड किया था वो सिलेंडर नंबर 1 में कोड हो चुका है इसका 4 नंबर इंजेक्टर, जो कि मैंने 4 नंबर की मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। 4 नंबर इंजेक्टर मैंने 1 में लगाया हुआ है, 1 नंबर इंजेक्टर मैंने 4 में लगाया हुआ है। तो उस तरीके से मैंने इसका डाटा था वो चेंज हो चुका है। तो अभी हम दोबारा से सिलेंडर नंबर 1 का डाटा चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सिलेंडर नंबर 1 का डाटा आ चुका है 5135 WK R222 ओके, R22292 ओके। तो जो 4 नंबर इंजेक्टर था वो मैंने 1 नंबर पर रजिस्टर्ड कर दिया है, इसके ECU में चढ़ा दिया है। अभी मैं 4 नंबर इंजेक्टर को भी चढ़ा देता हूँ, क्योंकि मैंने 1 नंबर इंजेक्टर 4 नंबर में लगाया हुआ है सेम इसी स्टेप से। और इसको चढ़ाने के बाद मैं आपको चारों इंजेक्टर के कोड अभी इसके स्कैनर में चेक करा देता हूँ। तो कंटिन्यू वीडियो देखते रहिए, करते हैं इसके चारों इंजेक्टर को कोड। तो जिस स्टेप से मैंने इसको कोड किया सेम वही स्टेप से मैं करूँगा, बाकी का मैं वीडियो में नहीं लेता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the... तो फ्रेंड्स मैंने अभी बाकी के इसके 3 इंजेक्टर कोड कर दिए हैं 1 2 3। अभी लास्ट का 4 इंजेक्टर बचा हुआ था, तो चौथे नंबर के इंजेक्टर को मैंने कोड कर रहा हूँ। तो आप कोड नंबर देख सकते हैं L5236। तो यहाँ पर मैंने भी वही की कोड लिया हुआ है L5364 KRHE675 JPS LI6YZ ओके। तो वही कोड है JPSL J6YZ ओके। तभी मैं इसको ओके कर देता हूँ। यहाँ पर फिर से वही 3 स्टेप, कैंसल, इनपुट ओके। अगर आपको कोड इसमें गलत हो चुका है तो आप यहाँ पर दोबारा से इनपुट कर सकते हैं, अगर नहीं है, अगर रजिस्टर्ड करना है तो ओके। तो कंप्लीटेड हो चुका है ओके। तो यहाँ पर हमने इसको सभी को कंप्लीट कर दिया है। अभी हम लेते हैं इसकी इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पर आप सिलेंडर नंबर 1 2 3 4 आप इंजेक्टर कोड चेक कर सकते हैं 535M35 WK R222 ओके। तो ये सिलेंडर नंबर 1 का कोड हो चुका है। मैं आपको दूसरे नंबर कोड चेक करा देता हूँ 553A 4KR1 ओके। तो ये सिलेंडर नंबर 2 का भी मैंने इसमें कोड रजिस्टर्ड कर दिया है। 3 नंबर का दिखा देता हूँ F5168 KRJE2 ओके F5। तो ये सेम कोड हो चुका है। और चौथे नंबर का ये कोड है सिलेंडर नंबर 4 का L5364। तो कम्प्लीटली पूरा कोड कंप्लीट हो चुका है। और अभी हम करने वाले इस कार को स्टार्ट और चेक करेंगे इस कार का ब्लैक स्मोक की जो प्रॉब्लम थी उसको। तो अभी हम यहाँ से इसको करते हैं रीड फोल्ड कोड। तो सबसे पहले आपको मैं एक और जानकारी दे देता हूँ। रीड फोल्ड कोड करने के बाद और इंजेक्टर कोड करने के बाद आपको इसमें एक काम और करना होता है कार स्टार्ट करके। तो अभी हम करते हैं कार को स्टार्ट। ओके, तो कार आपको न्यूट्रल पोजीशन पर रखनी है,
हैंड ब्रेक ऑन होना चाहिए, हैजर्ड शुड भी ऑफ है, सारी लाइटें, वाइपर सब कुछ ऑफ होना चाहिए। तो कार को स्टार्ट करने के लिए इसमें क्लच प्रेस करना पड़ता है। ओके, तो अभी आप देख सकते हैं कार के अंदर किसी प्रकार की भी कोई चेक इंजन लैंप नहीं है, कोई इंडिकेशन लैंप नहीं है, आरपीएम भी कोई फ्लैक्चुएशन नहीं है, आरपीएम भी नॉर्मल है। तो अभी हमें इसके अंदर एक छोटा सा लीकेज टेस्ट करना होता है, कहीं से कोई लीकेज तो नहीं है। तो फर्स्ट पहले मैं इसमें एक बार इसमें आरपीएम देके देखता हूँ एक्सीलेटर लगा के। तो इसके 5000 तक इसके आरपीएम जा रहे हैं। ओके, तो टोटल इसके आरपीएम है 5000 यानी कि 5000। और अभी हमें करना होगा स्कैनर से एक बार इसका टेस्ट। तो स्कैनर से लीकेज टेस्ट करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ, इसमें आपको जाना होता है स्पेशल फंक्शन, और स्पेशल फंक्शन में आपको जाने को मिलेगा फ्यूल लीकेज टेस्ट। तो जैसे ही मैं इसको ओके करूँगा तो इसमें ये कुछ इस कंडीशन पे होना चाहिए, इंजन आइडल होना चाहिए, कूलेंट टेम्परेचर आपका 65 डिग्री के अराउंड होना चाहिए, व्हीकल स्टॉप होना चाहिए, रेल प्रेशर 1750 बार का होना चाहिए। ओके, सिस्टम लीवर जो है वो पार्किंग मोड पर होना चाहिए या न्यूट्रल पोजीशन पर होना चाहिए, नो ट्रबल कोड होना चाहिए। ओके, तो अभी हम जैसे ही इसको ओके करेंगे तो कार का जो इंजन है वो ऑटोमेटिकली हाई आरपीएम जाएगा। तो मैंने अभी इसको ओके कर दिया है। अभी आप इंजन को देख सकते हैं, थोड़ा सा इसमें जर्किंग आ रही है और ये ऑटोमेटिक नॉकिंग करेगा। ओके, कार के अंदर कोई भी नहीं है। तो अभी हम कर देते हैं, समथिंग आपको 1 मिनट का रखना होता है। तो जैसे से नॉकिंग बंद होती जाएगी वैसे से आपको उसका वेट करना होगा। तो आप देख सकते हैं नॉकिंग बंद हो चुकी है और इंजन का जो आरपीएम है वो ऑटोमेटिकली डाउन हो रहा है। तो अभी मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। जैसे ही आरपीएम डाउन होता है तो जैसे ही आरपीएम आपका आइडल कंडीशन पे आता है, अभी थोड़ा सा ज़्यादा है, अब आ गया आइडल कंडीशन पे, यानी कि 850 की रेंज पे जैसे ही आता है आपको उसको कैंसिल करना होता है। और अभी हम इसको कर देते हैं बैक और एक बार फोल्ड कोड चेक करना होगा आपको। तो नो ट्रबल कोड। और अभी हम चेक करेंगे कार के अंदर ब्लैक स्मोक की प्रॉब्लम को, जो इसके अंदर ब्लैक स्मोक की प्रॉब्लम थी। तो आरपीएम नॉर्मल आ चुके हैं। ओके, आरपीएम में फुल जा रहे हैं और कार के अंदर कोई भी साउंड नहीं है। तो अभी मैं आपको इसकी जो ब्लैक स्मोक की प्रॉब्लम थी वो फुल आरपीएम पे चेक करा देता हूँ। तो अभी मैं एक बंदे से यहाँ से लगवाता हूँ उसके अंदर एक्सीलेटर और पाइप पर, इसके पीछे एग्जॉस्ट पाइप पर मैं आपको चेक कराता हूँ उसका ब्लैक स्मोक वो अब ख़त्म हुआ है नहीं। तो अभी हम रेस कर रहे हैं कार को, लेकिन कार के अंदर कोई स्मोक नहीं है। छोड़ो, दोबारा दो। ओके, तो कार बिल्कुल ओके हो चुकी है, स्मोक की जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है। ओके फ्रेंड्स, तो अभी मैं कार को दोबारा से बंद करके चेक कराता हूँ आपको। कलर जमाना तो स्टार्टिंग भी ओके है और आरपीएम भी नॉर्मल है। तो इस कार की जो प्रॉब्लम थी वो थी इसके फ्यूल इंजेक्टर की सर्विसिंग की और इसके इंजेक्टर कोड की। तो समय के साथ साथ इसके इंजेक्टर भी कोड करने होते हैं। जैसे जैसे गाड़ी 1 लाख किलोमीटर चल जाती है अराउंड या 50,000 के समथिंग, तो उसकी आपको जो इंजेक्टर की लोकेशन है वो चेंज करनी चाहिए। तो लोकेशन चेंज करने के साथ साथ इसको कोड भी करना चाहिए। तो अभी हमने इसको कोड कर दिया है। ओके, तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू। और अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को। ओके फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपने अगर हमारा सेकंड चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको मैं बता चुका हूँ इस वीडियो में, मैंने किया था इस कार का फ्यूल इंजेक्टर क्लीनिंग। और मैं आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा।
अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपका कोई सवाल जवाब या मेरे लिए कोई सुझाव है तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो लाइक जरूर कीजिए फ्रेंड्स।